nobody is perfect in their life. Everyone sucks at some point of time. So it's okay not to be perfect. Second, मुझे लगता है कि लोग जज बहुत करते हैं एक दूसरे को, राइट? और फियर ऑफ जजमेंट जो होती है ना, वो एक इंसान को गलत चीज़ें करवाती है. जैसे अगर तू क्या सोच रहा है मेरे बारे में, उससे अगर मेरी डिसीजन मेकिंग में खराब होगी ना, तो मैं हमेशा ये सोचता रहूँगा कि मैं तेरे लिए काम कर रहा हूँ, तेरे हिसाब से काम कर रहा हूँ. आई मीन, राइट? तो देयर इज अ फियर ऑफ जजमेंट, जो मुझे लगता है कि वी शुड ऑल थिंक दैट एवरीबडी सक्स, राइट? सो आई शुड डू व्हाट आई फील इज राइट, नॉट व्हाट यू थिंक इज राइट. योर जजमेंट शुड नॉट इफेक्ट माई डिसीजन मेकिंग. और मुझे ये भी लगता है कि एवरीवन सक्स का एक और मतलब ये है कि यार जब हम सक्सेसफुल हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं ना, तो सब में ना ईगो आ जाती है. ईगो आ जाती है कि आप बहुत अच्छा कर रहे हो, आप फेल नहीं हो सकते हैं. एंड आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि दैट वॉज एवरीबडी सक्स एट समथिंग इन दैट लाइफ एंड एट स्टेज ऑफ लाइफ. दैट आप जितने भी बड़े हो जाओ, देयर विल बी समवन हु इज बेटर देन यू इन समथिंग एल्स. एंड you should not fear failing. That fear of failing should go away, because everyone sucks at some point of time at something which they do in their life.